अच्छा, ये अब ज़रा इमेजिनेशन के लिए ये नेट की डायग्राम है जिसमें हमारे पास ये ट्रेपीजियस को शो किया गया है, ये लैटिसिमस डोर्सी है और इसके अलावा यहाँ पे हमारे पास है एक्सटर्नल ओब्लिक मसल। तो यहाँ पे हमारे पास है जी स्कैपुला और ये है हमारे पास जी ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। ये है जी हमारे पास ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन और ये है जी हमारे पास लंबर ट्रायंगल ऑफ पेट्रिक। उसके अलावा इस डायग्राम में हम देख सकते हैं कि ये है जी हमारे पास ट्रेपीजियस, ये है जी लैटिसिमस डोर्सी और ये है जी मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला जो कि इसकी बाउंड्रीज बना रहे हैं ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन की। उसके अलावा ये एक और डायग्राम है जिसमें हमारे पास ये है जी लैटिसिमस डोर्सी, ये हमारे पास है जी इलियक क्रेस्ट और ये हमारे पास जी एक्सटर्नल ओब्लिक मसल। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये हमारे पास है जी लंबर ट्रायंगल ऑफ पेट्रिक।